फैमिली, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइज अभी मैं हूँ मेरा घर पे और मैं आज पीसी सेटअप करने वाला हूँ। मैंने सब कुछ पीसी सेटअप कर लिया था ऑलमोस्ट। तो मैंने कौन सी कंपोनेंट यूज़ किया वो आप लोग को देखेंगे अभी। तो अभी मैं सबसे पहले आप लोग को दिखाना हूँ मैंने कौन से प्रोसेसर यूज़ किया। और यह है मेरे पास राइजन का 5 सीरीज़ का 5000 सीरीज़ का प्रोसेसर है जो कि इनबिल्ट ग्राफिक्स के साथ आता है। और मैंने जो SMPS यूज़ किया था वो कि क्रोसियर का 550 वाट का यूज़ किया था। और मादरबोर्ड मैंने यूज़ किया गीगाबाइट का जो कि इनबिल्ट वाईफाई से आता है। और ये देख सकते हो आप लोग, यही था। और इसके अंदर है और है ग्राफिक्स कार्ड। सबसे पहले गेमिंग और एडिटिंग के लिए सबसे पहले जरूरी है ग्राफिक्स कार्ड जो कि मैंने लगाया 6050 जो कि इनवीडिया की तरफ से आते हैं जो कि गैलेक्सी है। मैंने आसूस का उधर नहीं था, आसूस नहीं मिला इसलिए गैलेक्सी का इंस्टॉल कर दिया पीसी में। और अभी आती है रैम के बारी। मैंने कौन सी रैम यूज़ किया, जो कि मैंने यूज़ किया था WD ब्लू का NVMe SSD 50 GB का यूज़ किया था। और रैम यूज़ किया XPG की तरफ से आती है जो कि फुल्ली 8 GB है, जो कि मैंने 16 GB यूज़ किया। सब जो प्रोडक्ट है बेस्ट बाय लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जिन लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है वो लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और कीबोर्ड मैंने यूज़ कर रहा हूँ रेड गियर का कीबोर्ड है जो कि 8 GB के साथ आता है। और इसका और एक है माउस है इसके अंदर जो कि भी रेड गियर से ही आते हैं, जो कि कोई 8 GB नहीं है। और इधर सब कंपोनेंट पड़ा है, मैंने अभी बॉक्स से निकल रहा था तो इसको सब पैक करते हैं। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. ये है अपना बिग जान मॉन्स्टर। अरे मॉन्स्टर को तो उल्टा लग कर दिया। अच्छा है ना। इस बार ओपन करते हैं अपना प्यारा सा मॉनिटर जो कि MD कंप्यूटर से मैंने लिया था, जो कि आता है अल्ट्रा गियर से 165 हर्ट्ज का गेमिंग मॉनिटर है। और ये है अपना पावर केबल। और ये है अपना स्टैंड जो कि कुछ तक कोई काम का नहीं है। स्टैंड प्यारा सा मॉनिटर। फाइनली फ्रेंड अपना पीसी फुल्ली सेटअप होकर तैयार है भाई। फुल्ली मैंने बहुत ही अच्छा से इसको मैनेज कर दिया सेटअप करके। और आप लोग को देखेंगे मेरा पीसी कैसा देखने में, मैंने कैसे सेटअप किया था। और आ जाओ आप लोग को दिखाते हैं कैसा है। ऐसा ही कुछ मेरा सेटअप है। और इधर मेरा जो आप लोग वीडियो देख रहे हो वो वाला ही वीडियो मैंने एडिट कर रहा था। और ये है अपना पीसी। और इधर है 8 GB 3 फैन है 8 GB के साथ आता है। और अंदर देखो, अंदर मैंने एक XPG का लगाया था। जो रैम है उसके अंदर लाइटें वाइटें आती है हरी रंग। और यही कुछ पीसी है। और इधर है कीबोर्ड पे ही चलता है 2-3 आलू 2-3 लाइट है कीबोर्ड पे ही। और इधर है छोटा सा बॉक्स मैंने लिया था 2, इधर है
और एक इधर है, मैंने इधर लग रहा है और एक मॉनिटर है इसके साइड, जो ग्लास है ना ये वाला, इसलिए लग रहा है इधर भी एक मॉनिटर है। और है कुछ पीसी का स्पेसिफिकेशन, आप लोग देख सकते हो। Ryzen 5 5000 सीरीज़ का है और रैम है 16 GB। वीडियो इंड करने से पहले भाई मेरा जो रूम का है थोड़ा बहुत आपको रूम टूर दे देता हूँ। मेरा रूम का है, गंदा है, तो इग्नोर जरूर मानना भाई। ना सोने का सब कुछ गंदा भाई, क्या हो रहा है। और इधर इधर बैठ के इधर मैं एडिटिंग कर लेता हूँ थोड़ा। यही है अपना रूम। गाइस तुम सबको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो। और यही है, ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। और अपना पीसी सेटअप कैसा लगा आप लोग कमेंट पे ज़रूर बता देना। चलो फ्रेंड, आप लोगों के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टाटा बाय बाय।